आज का टॉपिक हिकअप यानी हिचकियों के मुतालिक है। हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं? क्या आपने कभी सोचा है? आए हम आपको बताते हैं। हमारे स्टमक और फेफड़ों के दरमियान एक डोम शेप मसल डायाफ्राम पाया जाता है। इस डायाफ्राम का काम कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन है, यानी सिकुड़ना और फैलना। जब डायाफ्राम कंट्रैक्ट करता है तो हम सांस अंदर लेके जाते हैं, और जब डायाफ्राम रिलैक्स करता है तो हम सांस बाहर लेके आते हैं। कभी फास्ट फूड ज़्यादा खाने की वजह से या बहुत तेज़ खाने की वजह से स्टमक में सोजिश हो जाती है, तो डायाफ्राम का नॉर्मल कंट्रैक्शन प्रॉपर नहीं हो पाता और जर्की कंट्रैक्शन करता है। इस जर्की कंट्रैक्शन की वजह से एकदम से सांस हम अंदर लेके आते हैं, और जब ये एयर वॉइस बॉक्स में से गुज़रती है तो वोकल कॉर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और एक आवाज़ प्रोड्यूस होती है जिसको हिकअप कहा जाता है।